दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आपके भी मोबाइल फ़ोन में साउंड बहुत ही कम आता है किसी भी चीज़ का, तो उसको आप ठीक कैसे कर सकते हैं। उसको ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना है। यहाँ पे आपको अपने मोबाइल फ़ोन की यहाँ पे सेटिंग मिल जाती है। सेटिंग पे ही आपको क्लिक कर देना है। मैं यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक कर देता हूँ। सेटिंग पे जैसे ही क्लिक करेंगे, सेटिंग पे क्लिक करने के बाद अब आपको क्या करना है देखिएगा ध्यान से। यहाँ पे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको कुछ ऑप्शन शो हो जाते हैं। यहाँ पे आपको अपने मोबाइल फ़ोन में यहाँ पे ढूँढना है, साउंड का ऑप्शन मिलेगा आपको। इस तरीके से स्क्रॉल करके नीचे जाना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पे क्लिक कर दीजिएगा। जब आप इस पे क्लिक कर देंगे तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको पहले क्या-क्या सेलेक्ट करना है ध्यान से देखिएगा। पहले आपको ये सेलेक्ट करना है कि कहीं वाइब्रेशन मोड तो ऑन नहीं है। अगर ये ऑन होगा तो आपके मोबाइल फ़ोन में यहाँ पे साउंड नहीं आएगी। तो यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे रिंग वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर देना है। यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर दीजिएगा। जब आप यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे तो दूसरा ऑप्शन आपको ये चेक करना है कि ये सारे वॉइस जो हैं पूरे-पूरे किए हुए हों। यहाँ पे सबको ऑन रखना है, पूरा-पूरा एकदम फुल टू फुल रखना है। अभी अगर ये भी हो फिर भी आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है, तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है डू नॉट डिस्टर्ब का, डीएनडी भी आपके में लिखा हुआ हो सकता है, तो इस पे क्लिक कीजिएगा। इस पे क्लिक करने के बाद अब आपको ये चीज़ चेक कर लेना है कि कहीं ये वाला ऑन तो नहीं है, ये हमेशा बंद होना चाहिए। ये आपके मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन के ऊपर भी आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाता है। तो इस तरीके से आपको चेक कर लेना है पहले। अगर ये भी पूरा ठीक हो, ये भी बंद हो, फिर भी वॉइस ना आ रहा हो, तो फिर आपको क्या करना है, फिर आपको करना ये है गाइस कि अपने मोबाइल फ़ोन को क्या करना है कि एक बार थोड़ी देर के लिए क्या करना है ना, यहाँ पे इस तरीके से स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे नीचे जो आई बटन के टाइप का दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद फिर क्या करना है, यहाँ पे रीस्टार्ट का एक ऑप्शन मिलेगा या रिबूट का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक कर दीजिएगा। मेरा गारंटी है, मेरा मानना है कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो, जानकारी यूज़फुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू।